तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कौशल, आप देख रहे हो अपने YouTube चैनल लव कुछ अर्निंग में। तो दोस्तों मेरे पास एक आज पार्सल आया है Mall91 की तरफ से। ये मुझे एकदम फ्री में पड़ा है, इसका कोई भी मुझे चार्ज नहीं लगा है। यानी कि कोई डिलीवरी करने आता है डिलीवरी बॉय, तो वो मुझसे कोई भी चार्ज लेके नहीं गया, एकदम फ्री में पड़ा है। ठीक है, इसकी एक ट्रिक थी, ये वो अभी एक्सपायर हो चुकी है। जैसे ही मुझे कोई ट्रिक मिलती है इससे रिलेटिव, तो मैं आपको इसकी वीडियो बनाकर दे दूंगा। उससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए उससे, और हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना। ठीक है, तो दोस्तों मेरे कुछ फ्रेंड कह रहे थे कि यार तू मंगाता किसी और एप्लीकेशन से, बताता है Mall91 से मंगाया है। तो मैं इसका लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, ये एकदम मुझे मतलब Mall91 से ही मिला है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। इसमें देखते हैं क्या आया है। पहले आपको दिखा देता हूँ कहाँ से आया है। ये देख सकते हो दोस्तों, ये आया है Mall91 की तरफ से। ठीक है, मेरे दोस्त कह रहे थे कि ये और किसी से मंगाता है, पर ये मैं आपको दिखा रहा हूँ Mall91 की तरफ से आया है। ठीक है, ये मेरा नाम कौशल, ये मेरा पूरा एड्रेस है। तो ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज की इस अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। मैं इसको चलो ओपन करके दिखा देता हूँ। ठीक है, इसमें क्या है यार ये। अच्छा चलो ये देख सकते हो दोस्तों, इसमें कुछ ऐसा करके कुछ पार्ट्स है। ठीक है, इसमें देखते हैं क्या है। इसमें देख सकते हो, इसमें सेल्फी स्टिक है दोस्तों। ये देख सकते हो दोस्तों, इसमें कुछ ऐसा करके है, ऐसे करके है दोस्तों। ठीक है, ये देख सकते हो दोस्तों, कुछ इसमें कुछ मजबूत सा है। ठीक है ना, ये मतलब बेस्ट क्वालिटी का है ये। ठीक है, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, एकदम बेस्ट क्वालिटी का है। ये देख सकते हो, इसमें कुछ बटन सा है। ठीक है, ये सेल्फी लेने की है। इससे कुछ भी कर सकते हो दोस्तों, आप इसमें ब्लॉगिंग कर सकते हो, या यूट्यूबर के हो तो यूट्यूबर की वीडियो बना सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, सेल्फी ले सकते हो। ठीक है, या फिर ये देख सकते हो तो यहाँ पर जो है फ़ोन लगता है। ठीक है ना, यहाँ पर फ़ोन लगा दो, सेल्फी ले लो। ठीक है, ऐसे करके है ये। तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूँ दोस्तों। ये यहाँ से ऐसे करके होगा बड़ा, ये देख सकते हो दोस्तों, ऐसे करके बड़ा सा, और ऐसे इतना बड़ा होता है दोस्तों, इतना बड़ा हो गया ये। हाँ, ऐसे करके ऐसे यहाँ पे सेल्फी ले जाती है। ठीक है ना दोस्तों, ऐसे करके लेते हैं। मतलब दोस्तों बेस्ट क्वालिटी है ये, आप भी मंगा सकते हैं Mall91 से। ठीक है, एकदम बेस्ट क्वालिटी है, मतलब मजबूत है, ऐसे आपका फ़ोन कहीं पर मतलब गिरेगा या कुछ नहीं होगा। ठीक है, एकदम बेस्ट क्वालिटी है। तो हमारी वीडियो को लाइक कर दो दोस्तों अब तक। ठीक है ना, हमारी वीडियो को एकदम से लाइक कर दो, और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। तो मिलते हैं अगली अनबॉक्सिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।